Hello students, today we will going to start a new topic, that is continuing education. So what is continuing education? Continuing nursing education is a modern implicative. It is must be future oriented, geared to facing new situation and to make the making of new responses appropriate for these situations. Means continuing education, it is a modern implicative. Means in previous time, this continuing education which will be not present in nursing profession, it must be future oriented. ये हमारे future के लिए होता है, to facing. हम जब when we will facing any new situation, हम जब किसी new situation को face करते हैं, so how we will make a new responses or the responses which will be appropriate for that particular situation. अगर हमारे सामने कोई ऐसा सिचुएशन आता है तो वो सिचुएशन को हमको कैसे हैंडल करना है, हमारा रिस्पांस कैसे होगा, उसके लिए ये कंटिन्यूइंग एजुकेशन प्रोग्राम्स जो है वो चलाए जाते हैं. सो कंटिन्यूइंग एजुकेशन प्रोग्राम शुड बी डेवलप्ड बाय नर्सेस एंड कंडक्टेड विद इन नर्सिंग और इन जनरल एजुकेशन सिस्टम इन कोऑपरेशन विद नर्सेस. सो कंटिन्यूइंग एजुकेशन प्रोग्राम शुड बी डेवलप्ड बाय नर्सेस. इट शुड बी फॉर द डेवलपमेंट ऑफ द नर्सेस एंड इट विल बी कंडक्टेड विद इन नर्सिंग. मतलब व्हेन द पर्सन व्हेन अ नर्स व्हिच विल बी डूइंग देयर जॉब इन दैट टाइम ऑल्सो दिस द प्रोग्राम्स व्हिच विल बी जनरेटेड लाइक मीन्स BMW वेस्ट मैनेजमेंट के बारे में या फिर कोई और एनी अदर टॉपिक और एनी इम्पॉर्टेंट टॉपिक. सो इन जनरल एजुकेशन सिस्टम इन कोऑपरेशन विथ नर्सेस मीन्स जनरल एजुकेशन सिस्टम में भी नर्सेस के साथ कोऑपरेशन के लिए नर्सिंग कंटिन्यूइंग एजुकेशन जो प्रोग्राम्स है वो चलाए जाते हैं. दिस प्रोग्राम हेल्प टू कीप नर्सेस अलर्ट एंड इंटरेस्टेड इन हर प्रोफेशन. When we will providing this type of programs, so these type of programs which will be help to keep nurses alert and interested in her profession. मतलब अगर हम नए नए टॉपिक्स के बारे में नए नए सिचुएशन को कैसे हैंडल करना है उसके बारे में when we will give the proper knowledge to the patient which will be taken by the senior nurses also or it will be taken by the doctors. So in this way the nurses which will be also alert and the nurses which will be interested in her profession. If we are doing our daily work, agar hum apna routine work hi karte ja rahe hain and if we will not learn any thing means hum kuch naya nahi seekh rahe hain, if we will not learn any new things, so in that condition our interest which will be low, hamara jo interest hai wo kam ho jayega hamare profession ke prati. So isliye hamara jo continuing education programs hai wo isliye chalaye jate hain so that the nurses interest which will be developed in her profession. Then what is definition of this continuing education? Continuing education is all the learning activities that occur after an individual has completed his basic education. When a student nurse which will be complete their learning activities and or a individual has completed his basic education, when we will completed our BSc nursing or GNM or means in this type of basic education when we will complete it, then after that when we will doing the job in that time we will learn anything else, so that is called as a continuing education. The education which builds on previous education, ye jo education hai wo kiske through build up hota hai, it will be build up on previous education. Matlab jo humne pehle padha hua hai wahi cheez humko batai jayegi but it will be इन अ एडवांस टाइप, मतलब थोड़ा सा एडवांस वे में हमको जो है वो बताया जाता है. सो दिस डेफिनेशन अकॉर्डिंग टू शैनन. देन व्हाट आर द मीनिंग एंड इम्पोर्टेंस, क्या मीनिंग और इम्पोर्टेंस है? सो कंटिन्यूइंग एजुकेशन इन नर्सिंग कंसिस्ट ऑफ सिस्टमैटिक लर्निंग एक्सपीरियंसेस डिजाइन टू एनलार्ज द नॉलेज एंड स्किल्स ऑफ नर्सेस एज डिस्टिंक्ट फ्रॉम एजुकेशन टूवर्ड्स एन एकेडमिक डिग्री और प्रिपेयरिंग एज अ बिगनिंग प्रोफेशनल प्रैक्टिशनर. मतलब कंटिन्यूइंग एजुकेशन इन नर्सिंग कंसिस्ट ऑफ सिस्टमैटिक लर्निंग, एक सिस्टमैटिक लर्निंग एक्सपीरियंस है विच विल बी डिजाइन टू एनलार्ज. ये क्यों किया जाता है? सो दैट वी विल एनलार्ज अवर नॉलेज एंड वी विल डेवलप द स्किल ऑफ अ नर्सेस. जो नर्सेस का जो स्किल है वो क्या हो सके? डेवलप हो सके एज डिस्टिंक्ट फ्रॉम एजुकेशन टूवर्ड्स एन एकेडमिक डिग्री और प्रिपेयरिंग एज अ बिगनिंग प्रोफेशनल प्रैक्टिशनर. मतलब ये टूवर्ड्स समटाइम इट विल बी गिवन इन एकेडमिक डिग्री ऑल्सो, मतलब टूवर्ड्स एकेडमिक डिग्री के समय में भी हो सकता है
या फिर इट विल बी प्रिपेयरिंग एज अ बिगिनिंग प्रोफेशनल प्रैक्टिशनर, या फिर जब हम प्रोफेशनल प्रैक्टिशनर बन गए मीन्स आफ्टर कंप्लीटिंग द डिग्री, इन दैट टाइम ऑल्सो वी विल लर्न दिस, वी विल ज्वाइन और वी विल पार्टिसिपेट इन दिस कंटिन्यूइंग नर्सिंग एजुकेशन. देन continuing professional education activities have more specific content applicable to the individual. So this continuing professional education, these activities have more specific content which will be applicable to the individual. Immediate goals are generally of shorter duration, sponsored by college. Matlab this immediate goals means अगर हमको जो गोल है हमारा जो गोल है इफ द गोल विच विल बी इमीडिएट गोल आर जनरली ऑफ शॉर्टर ड्यूरेशन, जो कुछ मतलब शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए होता है, विच विल बी स्पॉन्सर्ड बाय कॉलेज, जो कॉलेज स्पॉन्सर कर रहा है या यूनिवर्सिटी स्पॉन्सर कर रही है या हेल्थ एजेंसीज स्पॉन्सर कर रही है एंड प्रोफेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, या फिर मे बी कंडक्ट इन वेराइटी ऑफ सेटिंग, बहुत सारे ऐसे सेटिंग्स में किया जाता है. जैसे कॉलेज में कोई वर्कशॉप कंडक्ट किए, वर्कशॉप में वर्कशॉप अटेंड करके वी विल इम्प्रूव अवर नॉलेज. देन यूनिवर्सिटी में होता है हेल्थ एजेंसीज जो है, बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स रहते हैं इफ दैट टॉपिक विच विल बी इम्पोर्टेंट लाइक दिस इन दिस टाइम वी विल बी सफर फ्रॉम दिस COVID-19. सो सम हेल्थ एजेंसीज और द WHO विच विल बी ऑर्गेनाइजिंग द कंटिन्यूइंग एजुकेशन फॉर और द वेबिनार फॉर दिस this topic means some specific topics and the professional organizations which will be also conduct in variety of settings. Some of the important features and importance of continuing education are as follows. What are the importance features of this continuing education? Continuing education ke kya importance features hain? So यूनिफाइड अप्रोच, इसका जो अप्रोच है वो कैसा है, यूनिफाइड है, सिंगल अप्रोच है. रिलेशनशिप विद अदर सिस्टम्स, सो इसका इम्पोर्टेंस क्या है, इट इज अ रिलेशनशिप विद अदर सिस्टम, मतलब दूसरे सिस्टम्स के साथ भी हमको वी हैव टू मेंटेन द रिलेशनशिप. देन कॉम्प्रिहेंसिवनेस, सो इन कॉम्प्रिहेंसिवनेस वी हैव टू मेंटेन और वी हैव टू प्रोवाइड द प्रॉपर नॉलेज टू द पर्सन्स. Then comprehensiveness means it is it including or dealing with all or nearly all elements or aspects of something means isme kya hona chahiye, we have to include or we have to deal with all or nearly all elements means bahut sare jo elements hai usse related humko kya karna hai, topics jo hain jo matlab jo abhi ke environment mein zaruri hai ya abhi ka jo situation hai uske according humko isme dalna hai. So in this relating to or denoting a system of secondary education means we have to providing a secondary education to the person. Then accessibility for women health workers means accessibility kitni hai, women health workers kitne accessible hain unke bare mein humko dekhna hai. Ye means these are the importance of continuing education. Then integration with management process, we have to maintain a integration with management process, jo hamara मैनेजमेंट प्रोसेस है वो कैसा होना चाहिए, तो इसके लिए हमको क्या मीन्स दिस इज द इम्पोर्टेंस इन कंटिन्यूइंग एजुकेशन. कंटिन्यूइंग एजुकेशन में हमको ध्यान रखना है कि हमारा जो इंटीग्रेशन है, इंटीग्रेशन जो है वो कैसा होना चाहिए, मतलब जो हमारा प्रोसेस है जो हम काम कर रहे हैं मैनेजमेंट के साथ में, द एक्शन ऑफ और प्रोसेस, मतलब हम कोई भी काम को कर रहे हैं तो वो मैनेजमेंट के साथ में, वो मतलब मैनेजमेंट ने जो प्लानिंग की है वो इंटीग्रेट हो रहा है कि नहीं, वो प्रोसेस में आ रहा है कि नहीं, वो भी हमको ध्यान देना, मतलब वो इसमें कंटिन्यूइंग एजुकेशन के अंडर में आता है. इट इज द इम्पोर्टेंट फीचर. देन एनालिसिस ऑफ नीड एज अ बेसिस फॉर लर्निंग कंटिन्यूटी मीन्स वी विल नॉट गिव द और वी विल नॉट सेलेक्ट एनी मीन्स एनी टॉपिक
वी विल नॉट सेलेक्ट एनी टॉपिक बट वी हैव टू एनालिसिस ऑफ नीड. हमको क्या करना है, एनालिसिस करना है कि अभी के सिचुएशन में कौन सा ऐसा टॉपिक है जिसके बारे में हमको क्या देना है. वी हैव टू गिव द एजुकेशन सो दैट द नर्सेस विच विल बी लर्न द कंटिन्यूटी. अगेन आई विल गिव द सेम एग्जाम्पल ऑफ COVID-19 बिकॉज इन दिस द एनालिसिस of need as a basis for learning continuity. Then next is the internally coordinated. Internally coordinated means internal जो भी हमारा जो भी हम planning कर रहे हैं उसमें क्या होना चाहिए, it should be in a coordination. Then relevance in planning. So it should be in relevance means the planning should be relevant. एक relevant planning होना चाहिए. ऐसा नहीं कि कुछ भी plan कर दिए वो plan जो हमने प्लान किया है उसमें कोई इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो पा रहा है. इट शुड बी अ रेलिवेंट प्लानिंग. देन क्रेडिबिलिटी एंड इकोनॉमिक. क्रेडिबिलिटी हमारा जो इकोनॉमिक है वो भी मीन्स उसके उसको देख करके हमको क्या करना है, वी हैव टू प्लान फॉर कंटिन्यूइंग एजुकेशन. देन अप्रोप्रिएटनेस इन इम्प्लीमेंटेशन मीन्स इफ यू विल प्लान एनीथिंग सो द प्लानिंग इट शुड बी इम्प्लीमेंटेड अप्रोप्रिएटली. जो हमने प्लान किया है कि हमको हाँ इस टॉपिक पे कंटिन्यूइंग एजुकेशन प्रोग्राम रखना है तो उसका जो हमने प्लानिंग किया है इट शुड बी प्रॉपरली इम्प्लीमेंटेड. वो जो है वो कैसा होना चाहिए, उसका इम्प्लीमेंटेशन प्रॉपर वे में होना चाहिए. सो इट विल बी कम्स अंडर द इम्पोर्टेंस फीचर्स एंड इम्पोर्टेंस ऑफ कंटिन्यूइंग एजुकेशन. देन नेक्स्ट इज द स्कोप नीड एंड अपॉर्चुनिटीज. So, what are the scope, need and opportunities? So, first is the for career advancement. If we will attend a new topic or any intensive care unit or any means a different topic, if we have attend the continuing education, so it will give opportunity for career advancement. तो ये जो है क्या देता है, हमारा career advancement में opportunity देता है. To ensure the safe and effective nursing care with new technology. When we will learn the new technology, so we will ensure that we will providing the safe and effective nursing care. Why we will providing the safe and effective nursing care? Because we have learned about the new technologies. जैसे mechanical वेंटिलेशन है, मैकेनिकल और नॉन इन्वेसिव वेंटिलेशन है, या फिर और बहुत सारे न्यू टेक्नोलॉजीज डेवलप हो गए. सो इफ वी हैव लर्न अबाउट दीज ऑल थिंग्स सो वी विल इंश्योर दैट वी विल प्रोवाइडिंग द सेफ एंड इफेक्टिव नर्सिंग केयर टू द पेशेंट. द नेक्स्ट इज टू मीट द नीड्स ऑफ पॉपुलेशन एंड वी शुड कैटर द नीड ऑफ सर्विसेस. देन इफ यू विल अटेंड द दिस कंटिन्यूइंग एजुकेशन सो टू मीट द need of population. हमको पता चलता है कि what are the need of population, population की need क्या है, population में एक community में या एक population में क्या जरूरत है उनकी, और हमको क्या उनको nursing service जो है वो provide करना है. To meet the changing in role, मतलब हमको क्या हमारा क्या role है, क्या concept society में क्या concept है, as new knowledge and technology emerge, मतलब अगर हमारे पास में new knowledge आ गया है तो हम क्या कर सकते हैं, वी विल बी एबल टू चेंजिंग द रोल. हम अपना हमारा जो रोल है उसको चेंज कर सकते हैं. वी विल कंसेप्ट द सोसाइटी, सोसाइटी के जो कंसेप्ट है फॉल्स कंसेप्ट है उसको हम चेंज कर सकते हैं. और हम ये कैसे चेंज कर सकते हैं, इट विल बी बाय द डेवलपिंग ऑफ न्यू नॉलेज एंड टेक्नोलॉजीज इमर्ज एंड इट विल बी मीन्स डेवलप्ड विद द हेल्प ऑफ दिस कंटिन्यूइंग एजुकेशन टू एक्वायर स्पेशलाइज्ड स्किल ऑफ पर्सनल एंड मीट टेक्नोलॉजीज एडजस्ट मीन्स इट इन दिस वी विल एक्वायर स्पेशलाइज्ड स्किल्स ऑफ पर्सनल. मतलब इसमें स्पेशलाइज्ड पर्सन आकर के, स्किल्ड पर्सन आकर के हमको क्या देते हैं, दे विल गिव द education and so that we will be able and we will meet the technological adjunct means hum pehle ke zamane mein ye sab nahi hota tha. Pehle we will start from this dusting and these all things we will doing only means this injection or we will give only basic care to the patient, but nowadays the
नर्सेस विच विल बी स्पेशलाइज स्किल पर्सन, एक स्पेशलाइज स्किल पर्सन है एंड दे विल बी डूइंग मेनी थिंग्स इन इंडियन नर्सेस विच विल बी गोइंग टू अब्रॉड एंड दे विल परफॉर्म मेनी टेक्निकल थिंग्स विच विल बी डन बाय द नर्सेस ओनली. देन नर्सेस विथ रिसर्च एप्टीट्यूड एंड प्रिपरेशन आर नीडेड. सो इन नर्सेस इन थर्ड ईयर यू विल लर्न अबाउट हाउ टू डू द रिसर्च. मीन्स रिसर्च क्या होता है, रिसर्च क्यों करना है. इन नर्सिंग प्रोफेशन वी हैव टू ऑल्सो डू सम रिसर्च. हमको रिसर्च करना होता है और क्या नीड है, कौन सा ऐसा टॉपिक है जिसपे हमको क्या करना है, रिसर्च करना है, क्या उसका रिजल्ट निकलेगा, वो सब हम लोग क्या करते हैं, देखते हैं. सो दिस रिसर्च इट विल बी ऑल्सो इम्प्रूव द knowledge of nurses to meet the demand for specialized nursing services. Specialized nursing service like cardiothoracic or intensive care unit or nephrology. So to meet the demand for specialized nursing service. So in this we will be able to meet the demand. Means agar kahin pe zarurat hai, so we will continuing education program, we will attend the continuing education program and we will do the specialized nursing services to meet the health needs of public expectation. Means we will be able to meet the health needs. So patient jo publicly kya person ka need hai, jaise ki किनको ज्यादा, मतलब द पर्सन विच विल बी इन पॉपुलेशन वी विल सी दैट द पर्सन विच विल बी और द इंडिविजुअल्स दे हैव विच टाइप ऑफ डिजीजेस मोर. जैसे हाइपरटेंशन ज्यादा हो रहा है क्या, या कौन सा डिजीज ज्यादा हो रहा है और क्या एक्सपेक्टेशन है उनके, क्या हेल्थ नीड है, उसको हम लोग क्या कर सकते हैं, देख करके उसको फुलफिल कर सकते हैं. देन नेक्स्ट इज द रिक्रूटमेंट फंक्शन. वी हैव टू प्रोवाइडिंग द recruitment function. Then next is recognize gap in their knowledge. Matlab with the help of this continuing education we will recognizing the gap in their knowledge. Jo log bahut pehle padhe hue hain tab ke nursing education aur abhi ke nursing education mein bahut difference aa gaya hai. There will be many changes in steps of procedure also. So it will be recognize the gaps in their knowledge. Then eagerness to fill the gap in knowledge and skill. Matlab हमारे अंदर एक ईगरनेस आ जाता है, अरे पहले के जमाने में तो ऐसे करते थे, अभी के जमाने में ऐसे करते हैं. सो इट विल बी प्रोवाइडिंग अ ईगरनेस इन विद द हेल्प ऑफ दिस कंटिन्यूइंग एजुकेशन. इट विल बी डेवलप द ईगरनेस टू फिल द गैप इन नॉलेज एंड स्किल इन द नर्सेस. सो टू इम्प्रूव कंटिन्यूइंग कम्युनिकेशन बिटवीन पार्टिसिपेंट्स फैकल्टी कम्युनिटी एंड हेल्थ सेक्टर. सो इन दिस वे वी विल इम्प्रूव अवर कम्युनिकेशन. मतलब अगर इस टाइप के कंटिन्यूइंग एजुकेशन प्रोग्राम रखे जाते हैं, सो वेन वी विल पार्टिसिपेट इन दिस टाइप ऑफ कंटिन्यूइंग एजुकेशन, सो वी विल मीट विद फैकल्टीज कम्युनिटी मेम्बर्स और हेल्थ सेक्टर के साथ में मिल करके हमारा जो कम्युनिकेशन है इट विल बी ऑल्सो डेवलप. देन शेप और सपोर्ट द यूनिवर्सिटी एजुकेशनल पॉलिसीज एंड practice. It will be also helpful for shape or support the university educational policies and practices to ensure quality of education. Means it will be also improve the quality of education, then to maintain educational, academic and clinical standards. Continuing education program contributes to the development of three domains and leadership management for the nurses. So to maintain educational ho gaya, academic ho gaya, clinical standards ho gaya, ya continuing education program which will be contribute to development of three domains. Kaun kaun se three domains hai? Three domains and leadership management for the nurses. So these skills are very helpful as the nurse is expected to function with the help of auxiliary personnel in her working condition. So in this, if the nurse's skill which will be developed, so it will be very helpful for a nurse to doing the expected functions with the help of auxiliary personnel ke saath mein jo bhi working condition mein hai usko perform karne mein it will be very easy. Her competencies is very much needed. Continued education program should be conducted at the time of the day when the ward work is lighted. Matlab aise nahi ki jahan pe emergency hai us din hum continuing education program rakh rahe hain. We have to plan the continuing education program should be conducted at a time. Ek time pe rakhna hai of the day. Aise samay pe rakhna hai jab ward jo hai wo kya ho sake light reh sake, taki sabhi member ya fir
एक एक एटलीस्ट एक नर्स को छोड़ करके बाकी सारी जो नर्सेस हैं विच विल बी वर्किंग इन दैट पर्टिकुलर वार्ड वो क्या कर सके, अटेंड कर सके, एंड लार्ज नंबर ऑफ स्टाफ कैन अटेंड दिस टाइप ऑफ प्रोग्राम. सो दिस कंटिन्यूइंग एजुकेशन प्रोग्राम हेल्प्स टू कीप नर्सेस अलर्ट एंड इंटरेस्टेड इन हर प्रोफेशन. सो ये जो कंटिन्यूइंग एजुकेशन प्रोग्राम है ये क्या करता है, इट विल बी हेल्पफुल टू कीप नर्सेस अलर्ट एंड इंटरेस्टेड इन हर प्रोफेशन. सो दीज ऑल आर अबाउट द टॉपिक ऑफ कंटिन्यूइंग एजुकेशन. सो कंटिन्यूइंग एजुकेशन इट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक एंड इट इज ऑल्सो अ वेरी इंपॉर्टेंट प्रोग्राम विच विल बी ऑल्सो हेल्पफुल फॉर डेवलपिंग द स्किल और नॉलेज ऑफ द nurses. So whenever you will opportunity to attend these type of this continuing education program, so you have to join and you have to attend the program. So today's so this, these all are about my topic. So thank you. So, thank you, everyone.